Hello guys, good morning everybody. Today I will to discuss to LDC exam like a typing test, and some students are saying me sir say about the typing test, and you can see there LDC exam final result. Just I'm talking about the final result. आपका जो पहला पेपर है वो लगभग 300 नंबर का हुआ है। आपका सेकंड जो है टाइपिंग टेस्ट जो भी आपके यानी ये भी आपके 50 नंबर का है जो होगा, इसमें आप देख ले आपके हिंदी और इंग्लिश होगा, जिसमें आपके हिंदी 25 नंबर का होगा और इंग्लिश भी आपके 25 नंबर का होगा। हिंदी भी आपके 25 नंबर का होगा और आपके इंग्लिश भी 25 नंबर का होगा लगभग। मैं बात करूँ थर्ड की एफिशिएंसी भी टेस्ट होगा आपके। ये भी आपके 50 नंबर का होगा। इसमें आपके MS वर्ड, टेली और पैराग्राफ और फॉर्मेटिंग टेस्ट इससे रिलेटिव होगा। ये मैं बात करता हूँ टोटल की। ये जो टोटल मार्क्स होंगे आपके 400 होगा। टोटल मार्क्स कितने हो गए? 400। और मैं बात करता हूँ इसमें किसका सिलेक्शन होगा। मैक्सिमम जो नंबर लेके आएगा उस कैंडिडेट्स का सिलेक्शन होगा। They are deserve it. Next, we will discuss about the typing test. And how many marks we get and how to pass that exam. You can see on the board. टाइपिंग टेस्ट की अगर मैं बात करूँ LDC एग्जाम की, तो इसमें 2 कैटेगरी होगी टोटल आपके। एक तो A होगी और दूसरी B होगी। अगर मैं A कैटेगरी की बात करूँ, तो देखिए आप, यू कैन सी ऑन द बोर्ड। A कैटेगरी में आपके हिंदी प्लस इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट होगा, जिसके लिए आपको 50 नंबर के अंदर होगा। ये लगभग ये आपको 10 मिनट इसके लिए दिए जाएंगे। 10 मिनट्स आपको दिए जाएंगे। 5 मिनट्स आपको हिंदी के लिए और 5 मिनट्स आपको इंग्लिश के लिए दिए जाएंगे। हिंदी वाला जो होगा वो 25 नंबर का होगा और इंग्लिश वाला भी होगा वो 25 नंबर का होगा। टोटल आपके मैंने बताया आपको टोटल आपकी 50 नंबर का होगा। अगर आप SC या ST कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपके 20 नंबर आने चाहिए। अगर आप अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपके 22 नंबर आने चाहिए। दैट इज द पासिंग मार्क्स। अगर मैं बात करूँ स्पीड की, तो इन वन हार यानी 1 घंटे में लगभग आपके पास 8000 वर्ड को छापने की कैपेसिटी होनी चाहिए। यानी 8000 वर्ड 1 घंटे में आपको लगभग टाइप करने पड़ेंगे। वहाँ पर ये स्पीड होनी चाहिए, लेकिन वहाँ पर आपको 5 और 5 मिनट्स ही मिलेंगे। हिंदी के लिए 5 और इंग्लिश के लिए भी 5 मिनट्स मिलेंगे आपको। तो देखिए इसे कैसे करेंगे। आपको इन 1 मिनट 27 से 28 तक वर्ड की टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए आपके पास में। यानी 1 मिनट में आप लगभग 27 से 28 मिनट यानी 28 वर्ड आप स्पीड कर सके, यानी उस पर छाप सके, आप टाइपिंग कर सके। आप ये बात करी जा रही है। You can do anything in your life,
because that is the exam and it is very simple, but how to handle this situation, how to correct this exam, it's depend on you. We will discuss about the B part. हम B part की बात कर रहे हैं। देखें B part में क्या होगा। B part में आपकी एफिशिएंसी आएगी। B part आपसे एफिशिएंसी से रिलेटिव होगा और ये भी 50 नंबर का होगा मैक्सिमम, जिसमें आपके MS वर्ड प्लस टेली के बाद में अगर मैं बात करूं पैराग्राफ और फॉर्मेटिंग टेस्ट होगा। फॉर्मेटिंग टेस्ट होगा। इसके लिए भी आपको लगभग 10 मिनट दिए जाएंगे। 10 मिनट दिए जाएंगे। इसमें आप अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हो। मतलब कुछ डायग्राम वगैरह होता है जिनके नीचे अंडरलाइन करके आपको लाइनों से उन्हें सजाना होता है एक फॉर्मेट के रूप में। लाइक इन फॉर्मेट यू कैन डू इट एनीथिंग। देखिए उसके बाद ये आपके 50 नंबर का होगा, ये भी आपके 50 नंबर का होगा। टोटल 100 नंबर का और 300 नंबर का आपके पेपर हो गया है। टोटल 400 नंबर में से आप कितने मैक्सिमम लाते हो उसी हिसाब से आपके कैंडिडेट्स जो है उनका सिलेक्शन हो जाएगा। और मैं अगर बात करूं इसमें आप कैसे इस एग्जाम को हैंडल करते हैं, आपने अगर पेपर करेक्ट कर दिया है पहला वाला तो आप इसके लिए रेडी रहे। यू हैव टू रेडी दैट एग्जाम एंड यू विल हैव टू डू दिस थिंग। और लास्ट में मैं यही कहना चाहूंगा आपको कि आपको मेरा वीडियो ये कैसा लगा। ये अपने जो दोस्त है, अपने रिलेटिव्स है, इनको सबको ये वीडियो शेयर करें। ये जानकारी जो भी इंफॉर्मेशन है ये उन तक जरूर पहुंचाएं। ये टाइपिंग टेस्ट की इंफॉर्मेशन है। और मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें और इसे लाइक भी कर दें। और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।